ये हैं आज के डीजल जनरेटर सेट। कर्णभेदी आवाज करने वाले जनरेटर सेट से बिल्कुल अलग, देखने में आकर्षक और चुपचाप काम करने वाला। जरा यहाँ देखिए कैसे बनाए जा रहे हैं ये जनरेटर। इस जगह जनरेटर की बाहरी जैकेट, जिसे एनक्लोजर भी कहते हैं, उसका निर्माण हो रहा है। एक कंप्यूटराइज्ड मशीन से स्टील की चादरों की कटिंग, फिर इनकी सफाई और रस्ट प्रूफिंग की जाती है। यहाँ एनक्लोजर प्लेट पर वही पेंट चढ़ाया जाता है जिसका इस्तेमाल कारों को पेंट करने में किया जाता है। ये देखिए, यहाँ इंसुलेशन की मोटी परत जनरेटर के जैकेट के भीतर दीवार पर चढ़ाई जा रही है, जिससे ये साइलेंट जनरेटर बन सके। यहाँ असेंबल हो रहा है जनरेटर का इंजन। ऐसे जनरेटर सेट बाजार में आकर जनरेटर बाजार को संगठित कर रहे हैं। करंट ईयर में यह मार्केट हर साल तकरीबन 10 से 12% पर ईयर इंक्रीज़ होगी। यह ग्रोथ रेट रहा है पिछले कुछ सालों में, और जितनी भी रिसर्च हमने करी है इस फील्ड में, जनरेटिंग सेट की मार्केट 10 से 12% ईयर ऑन ईयर अगले आने वाले 5 से 7 साल में बढ़ेगी। जो अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट है, अगर आप पिछला 5 या 7 साल का ट्रेंड देखें, वो मार्केट धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है। 2 एरियाज़ थे, आगरा में बहुत जेनसेट्स बनते थे छोटी कैपेसिटी के, राजकोट में बहुत बनते थे, बट जैसी अवेयरनेस बढ़ती जा रही है एमिशंस को लेके, पूरे हिंदुस्तान में CPCB 1 नॉर्म लॉन्च हुए थे 2004 में, उसके बाद अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट अपने आप नीचे आ गई थी। उसका कारण ये भी है बिकॉज टू हैव दैट काइंड ऑफ क्वालिटी इन टर्म्स ऑफ अगेन आउटपुट, एमिशंस, एफिशिएंसी एसेट्रा, जितना रिसर्च डेवलपमेंट में पैसा लगाना पड़ता है, ये अनऑर्गेनाइज्ड प्लेयर्स नहीं लगा पाते। और कई बदलाव जनरेटर सेट मार्केट में देखे जा रहे हैं। घरों के लिए कम रेटिंग वाले जनरेटर सेट भारी मात्रा में बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा जगह जगह पर आफ्टर सेल सर्विस सेंटर्स खोले जा रहे हैं। यही नहीं, जनरेटर बाजार इंडियन डिफेंस के आंगन में भी जगह बनाने में लगा हुआ है। अगर मैं यूपी की बात करूं 1 मिनट के लिए, यूपी में मेरे ख्याल से हमारी कम से कम नहीं तो 15 या 16 ब्रांचेस हैं पूरे यूपी में, और उसके साथ साथ हमारे कम से कम नहीं तो 12-13 डीलर्स हैं। ऑफसेट पॉलिसी इंडिया में आ गई है। ऑफसेट पॉलिसी के अनुसार आपको भी जैसा मालूम ही होगा, एटलीस्ट 30% ऑफ द परचेजेज बाय डिफेंस डिपार्टमेंट हैज़ टू बी डन फ्रॉम विद इन द कंट्री। Within this policy, lot of opportunities can actually open up. जनरेटर बनाने वाले नई नई तकनीक अपनाकर उनकी कीमत घटाने में लगे हुए हैं। There are certain products जहाँ हमारा मार्केट शेयर is as high as 75-80%. In lower ratings में as Cummins we have got into only in very recent years. यहाँ मार्केट शेयर हमारा हाई नहीं है, बट कॉन्स्टेंटली हम इस पे काम कर रहे हैं along with Cummins to bring down the cost, because our aim is to certainly increase our market share in these smaller ratings also. You are absolutely right in saying this is a much bigger market, and Cummins, out of quality, out of emissions, out of our various other advantages, broadly I always tell our customers it's peace of mind and value for money what you get by getting this relationship.
भारत के डीजल जनरेटर्स आज इतने चुस्त दुरुस्त हो गए हैं कि कुछ विकसित देशों में इनकी मांग भी बढ़ रही है।